अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जाकिर है और मेरा गांव पड़ता है काकोसी और यहाँ पे अहमदाबाद से अपने 110 किलोमीटर दूर बैठे हैं और अपना फार्म है। मैं यहाँ पे फार्म चला रहा हूँ 4.5 साल से, ठीक है। और अपने पास जानवर अभी से 35 से 40 जानवर है अभी एट प्रेजेंट है। और अपना काम है हाईपेड में, हैदराबादी पतीरा क्रॉस में अपना ब्रीडिंग सेटअप है। अभी समझ लो ना, कुछ जानवर है मैं आपको दिखाऊंगा जो सेल के लिए रखा हूँ मैं। और कुछ जानवर काफ़ी क्वालिटी वाले जानवर भी अपने पास, और समझ लो सब तरह के जानवर है। तोतापुरी हो गया, हैदराबादी हो गया, पतीरा हो गया, हाईपेड में हो गए। बच्चे भी काफ़ी है, बड़े भी है, बकरे भी है, बकरियाँ भी है बरोबर। और कुछ जानवर सेल के लिए भी है, वो आपको दिखाने चाह रहा हूँ मैं। और इसके लिए भाई को मैंने आपको वीडियो शूट करवाने के लिए बुलाया है।